चंपा की लुगाई का ये लंबू पैसों से मुंह साफ कर देता है, जिससे गुस्सा होकर अब ये बंटा लंबू की वाइफ का भी पैर साफ कर देता है और किस्सा बराबर कर देता है। लेकिन अब ये लंबू बंटा की मोटी के बालों की कांगी कर देता है, जिससे गुस्सा होकर अब ये बंटा भाग कर जाता है और भागते हुए नकली बाल लेकर आता है और फिर लंबू की चंपा को पहना देता है। जिसके बाद ये लंबू मोटी को किस कर देता है, जिसके बदले ये बंटा भी चंपा को भी किस कर देता है। और इतना ही नहीं, बंटा तो चंपा को आईफोन भी दे देता है, लेकिन ये लंबू तो कीपैड मोबाइल ही दे पाता है, जिससे खुश होकर बंटा चंपा को सोने की माला पहना देता है। लेकिन जब लंबू को कुछ नहीं मिलता तो लंबू कुत्ते की चेन मोटी को पहना देता है और कुछ देर तक तो ऐसा ही चलता रहता है। लेकिन तभी अचानक लंबू चंपा पर से बंटा की सारी चीजें लौटाने लगता है। तभी इसके साथ बंटा ने जो किया उससे पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो ये लंबू